अस्सलाम वालेकुम। आज आपके लिए बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी लेकर हाजिर हो गई हैं। तो चलें जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बिना टाइम वेस्ट किए। जिसके लिए हमें चाहिए रॉ फिश आपने ले लेनी है। फिश के साफ करने की जो रेसिपी है वो मैं पहले से अपने यूट्यूब चैनल पर डाल चुकी हूँ। तो ये इमली मैंने ले ली थी यहाँ पर तकरीबन 100 ग्राम। इसको हम निकाल लेना है जी, पल्प इसका निकाल लेना है। ओवरनाइट इसको आप रख सकते हैं या 4 से 5 घंटे। लहसन के जवे ले लेने हैं, तकरीबन आपने 2 लहसन लेने हैं और 8 से 10 सब्ज मिर्चें लेनी है। इनको हमने ब्लेंड कर लेना है। लीमू लिए थे तकरीबन आधा पाव। सारी चीजों को हम एक जगह पे मिक्स करेंगे। जीरा डाल देंगे 3 टेबलस्पून, हल्दी डाल देंगे 3 टेबलस्पून भर के, और इसके अंदर दरा मिर्च मैंने डाल दिया जी तकरीबन 3 से 4 टेबलस्पून। सूखा धनिया डाल दिया है 3 टेबलस्पून। गरम मसाले के 2 चम्मच डाल दिए हैं। सुरख मिर्च ऐड की है 2 चम्मच भर के, और यहाँ पर मैंने चाट मसाले के 2 चम्मच ऐड कर दिए थे। नमक डाल दिया था हस्बे जरूरत, क्योंकि इसके अंदर पहले से नमक लगा होता है जब फिश को हम लेके आते हैं। तो हल्दी मुझे थोड़ी कम लग रही थी, हल्दी को मैंने थोड़ा और ऐड कर दिया 1 चम्मच। नमक मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ़िश को आधा परात में डाल के तो मैंने सारा इसको अच्छे तरीके से मसाला लगा दिया। उसके बाद बाकी की फ़िश मैंने ऐड की, उसके ऊपर भी सारा मसाला आधा जो बचा था वो भी लगा के। तो इसको हम स्टोर कर सकते हैं। आप तकरीबन 1 महीने के लिए इसको स्टोर भी कर सकते हैं। जितनी देर इसको आप फ्रिज में रखेंगे उतना इसका टेस्ट बढ़ता जाएगा। यहाँ पर मैंने 2 शॉपर में डाल के, कोई भी पॉलीथीन का बैग ले लें आप, उसके अंदर आप इसको डाल के तो फ्रीज भी कर सकते हैं इस तरह, ताकि कोई भी गेस्ट आए फौरन से आप इसको निकाल के तो फ्राई भी कर सकते हैं। तो ये एक तरीका हो गया फ्रोजन करने का। दूसरा तरीका, यहाँ पर मैंने ट्रे ले ली और इसके अंदर मैंने सारी फिश को जो इसके पीसीस थे तय लगा दी इस तरह। फिर मैंने ऊपर पॉलीथीन 2-3 रखने के बाद फिर मैंने इस तरह तय लगा के तो मैंने इसको स्टोर कर दिया। तो यहाँ पर मैं जो फिश है वो बनाकर आपको थोड़ी सी चेक भी कराऊंगी, क्योंकि मुझे अभी सारी जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने जो है 2 से 4 पीस जो है वो मैंने बना के तो सिर्फ आपको दिखाने के लिए बनाए थे। यहाँ पर देखिए माशाल्लाह मसाला इसका बहुत जबरदस्त लगा हुआ था। रात भर मैंने इसको छोड़ दिया था। अगले दिन जो है ये मैंने वीडियो रिकॉर्ड की तो माशाल्लाह देख सकते हैं कि फिश की लुक कितनी जबरदस्त आई है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। ये बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी है। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। लास्ट में मैंने चाट मसाला ऐड कर दिया था। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। मिलते हैं अच्छी सी प्यारी सी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।